ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ ਤੇ। ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬਣਾਈ ਐਸਟੀਐਫ ਨੂੰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਸਫਲਤਾ ਮਿਲੀ, ਜਿੱਥੇ ਇਨਸਪੈਕਟਰ ਨੂੰ 10 ਲੱਖ ਦੀ ਰਿਸ਼ਵਤ ਲੈਣ ਦੇ ਚੱਕਰ ਵਿੱਚ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕਰਕੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਮੁਤਾਬਕ ਇਹ ਅਧਿਕਾਰੀ ਇੱਕ ਤਸਕਰ ਨੂੰ ਰਿਹਾ ਕਰਨ ਦੀ ਏਵਜ ਵਿੱਚ 10 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਲਏ ਸਨ ਤੇ ਇਹ ਤਸਕਰ ਲੁਧਿਆਣਾ ਬੰਬ ਕਾਂਡ ਵਿੱਚ ਲੜਿੰਦਾ ਸੀ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ। ਅੱਜ ਇਸ ਬੇਈਮਾਨ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਚੁੱਪ ਚਪੀਤੇ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਤੇ 3 ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਰਿਮਾਂਡ ਲੈ ਕੇ ਚਲੀ ਗਈ। ਇਹ ਜੀ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਮਾਨਯੋਗ ਸੀਨੀਅਰ ਅਫਸਰਾਂ ਦੀ ਹਦਾਇਤਾਂ ਮੁਤਾਬਕ ਜਿਹੜੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੀ ਰੋਕਥਾਮ ਲਈ ਟੀਮਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ, ਇਸੇ ਤਹਿਤ ਹੀ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪੁਲਿਸ ਅੱਡਾ ਲੋਕੋ ਕੇ ਮੌਜੂਦ ਸੀ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ 2 ਟੀਮਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਬਣਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਸਾਈਜ਼ ਸੰਬੰਧੀ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਸਰਚ ਕੀਤੀ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਗਗਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਬਬਲੂ ਪੁੱਤਰ ਦਲਬਾਗ ਸਿੰਘ ਵਾਸੀ ਲੋਪੋ ਕੇ ਅਤੇ ਇੱਕ ਹੈਗੀ ਇੱਕ ਲੇਡੀਜ਼ ਆ ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਪਤਨੀ ਸਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਲੋਪੋ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਰੇਡ ਕੀਤੇ ਆ ਅਤੇ ਬਬਲੂ ਦੇ ਘਰੋਂ ਦੇ ਕਾਫੀ ਮਾਤਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਲਾਹਣ ਬਰਾਮਦ ਹੋਈ ਆ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ 2200 ਲੀਟਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਡਰੰਮ, 2200 ਕੇਜੀ ਲਾਹਣ ਅਤੇ ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ 10 ਬੋਤਲਾਂ ਨਜਾਇਜ਼ ਸ਼ਰਾਬ ਬਰਾਮਦ ਹੋਈ ਆ। ਕਾਫੀ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਪਰ ਬਾਕੀ ਅਜਾ ਕਰਕੇ ਬਾਕੀ ਇਹਨਾਂ ਗਾਂ ਪੜਤਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹ ਕੱਢ ਕੇ ਕਿੱਥੇ ਵੇਚਦੇ ਆ, ਕਿੱਥੇ ਸੁੱਟਦੇ ਆ। ਅੱਜ ਵੀ ਇਹਨੇ 21 ਡਰੰਮ 4200 ਕੇਜੀ ਲਾਹਣ ਜਿਹੜੀ ਰੱਖ ਕੇ ਭਾਰੀ ਮਾਤਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ 61 ਐਕਸਾਈਜ਼ ਐਕਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੇ ਜੁਰਮ ਦਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਵੱਖ ਵੱਖ ਮੁਕੱਦਮੇ ਦਰਜ ਕਰਕੇ ਦੋਸ਼ੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਨੇ ਅਤੇ ਅਗਲੀ ਜਿਹੜੀ ਜਾਂਚ ਆ ਜਾਰੀ। ਵਿਸ਼ਵ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ 45 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਗੈਸਟ ਫੈਕਲਟੀ ਦਾ ਧਰਨਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਪਰ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਾਈਸ ਚਾਂਸਲਰ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨਕਾਰੀਆਂ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 11 ਮਹੀਨੇ 25 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਏਵਜ਼ ਵਿੱਚ 8 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਤਨਖਾਹ ਦੇਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਨਾਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ। ਫਿਲਹਾਲ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਿਆ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਭੁੱਖ ਹੜਤਾਲ 'ਤੇ ਧਰਨਾ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਅਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਹੈ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਪਟਿਆਲਾ ਜਿਹੜੇ ਕੰਸਟੀਟਿਊਟ ਕਾਲਜ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੀਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਐਜ਼ ਏ ਗੈਸਟ ਫੈਕਲਟੀ। ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ 45 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਇਸੇ ਧਰਨੇ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜਾ ਭੁੱਖ ਹੜਤਾਲ ਦਾ 37ਵਾਂ ਦਿਨ ਅੱਜ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ। ਅਸੀਂ ਗੈਸਟ ਫੈਕਲਟੀ ਅਧਿਆਪਕ ਹੈ, ਕੰਸਟੀਟਿਊਟ ਕਾਲਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਪਟਿਆਲਾ ਦੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ UGC ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਉਹਨਾਂ ਕਾਲਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੰਮ 12 ਮਹੀਨੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਨਖਾਹ ਸਾਨੂੰ 7 ਜਾਂ 8 ਮਹੀਨੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਸਾਡੀ ਡਿਮਾਂਡ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਬਾਕੀ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਗੈਸਟ ਫੈਕਲਟੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 12 ਮਹੀਨੇ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ, 12 ਮਹੀਨੇ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਤਨਖਾਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਵੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਰੂਲ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ 12 ਮਹੀਨੇ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ 12 ਮਹੀਨਿਆਂ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਤਨਖਾਹ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਗੱਲਬਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਪਰ VC ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਅਥਾਰਟੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਅਥਾਰਟੀ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨ ਰਹੀ ਪਿਛਲੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ। ਟੇਬਲ ਟਾਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਬਟ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਵਾਰ ਵਾਰ ਸਾਨੂੰ ਉਹੀ ਔਫਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ। ਉਹ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ 10 ਮਹੀਨੇ ਤਨਖਾਹ ਲੈ ਲਓ, ਕਦੇ 12 ਮਹੀਨੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਕਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ 11 ਮਹੀਨੇ। ਇੱਕ ਕਹਿੰਦੇ ਲੈਟਰ ਬੜਾ ਹਾਸੋ ਹੀ ਨਾ ਕੱਢਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ 11 ਮਹੀਨੇ 25 ਦਿਨ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰੋਗੇ, ਜਿਹੜੀ ਤਨਖਾਹ ਦੀ ਪ੍ਰਥਾ ਹੈ ਉਹ ਉਵੇਂ ਰਹੂਗੀ, ਉਹ ਉਵੇਂ ਮਤਲਬ 7-8 ਮਹੀਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਨਖਾਹ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾਊਗੀ, ਕੰਮ ਤੁਸੀਂ 11 ਮਹੀਨੇ 25 ਦਿਨ ਕਰੋਗੇ। ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਿਰੋਧ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਫਿਰ ਉਹ ਲੈਟਰ ਜਿਹੜਾ ਵਾਪਸ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੇ ਕਰ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਾਡੇ 3-4 ਸਾਥੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਸਿਹਤ ਹੈ ਉਹ ਖਰਾਬ ਹੋਈ ਹੈ ਅਤੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਪਰ ਪ੍ਰਬੰਧ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਅਸੀਂ ਆਪ ਜਿਹੜੇ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਚੈੱਕਅਪ ਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਰਵਾਇਆ ਸੀ, ਇਹ ਬੜੀ ਨਲਾਇਕੀ ਹੈ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ। ਅਸੀਂ ਫਿਲਹਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਗਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਧਰਨਾ ਉਹ ਕੰਟੀਨਿਊ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਅਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ, ਟ੍ਰੇਡ ਯੂਨੀਅਨ ਨੂੰ, ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ, ਅਧਿਆਪਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਵੱਡਾ ਐਕਸ਼ਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲਿਖਾਂਗੇ। ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਖੰਨਾ ਦੇ ਟਰਾਮਾ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਨਾਮ ਭਗਤ ਪੂਰਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਉੱਪਰ ਰੱਖਣ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਦੇਣ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਖੰਨਾ ਦੇ ਵਿਧਾਇਕ ਤਰਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸੋਨ ਸਮੇਤ ਕਈ ਹੋਰ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦਿਆਂ ਨੇ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕੀਤੀ। ਖੰਨਾ ਕੈਮਿਸਟ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਮੰਗ ਚੱਲੀ ਆ ਰਹੀ ਸੀ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੂਰਾ ਕਰਕੇ ਚੰਗਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੰਨਾ ਅੰਦਰ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਖੋਲ੍ਹਣ ਦੀ ਮੰਗ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਨਾਂ ਪ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਖੰਨਾ ਕੈਮ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵੀ ਹਾਂ ਔਰ ਮੇਰੀ ਦੁਕਾਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ ਰੋਡ 'ਤੇ ਪ੍ਰੀਤ ਮੈਡੀਕਲ ਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਹੈ। ਅਤੇ ਸਰ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਅੱਜ CM ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਖੰਨਾ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਟਰੋਮਾ ਸੈਂਟਰ ਆ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਭਗਤ ਪੂਰਨ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਰੱਖਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਅਕਾਊਂਟ 'ਤੇ, ਕਿੱਦਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ? ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਪੁਰਾਣੀ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣੀ ਮੰਗ ਨੂੰ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਵੀਕਾਰ ਕੀਤਾ ਔਰ ਸਾਡੇ ਮੌਜੂਦਾ MLA ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਸੰਸਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਦਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮੰਗ ਚੱਕੀ ਸੀ ਵੀ ਭਗਤ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ
जिद्दी पिंड है जिथे उन्होंने जन्म लिया वह राजेवाल रोणो के कोल है और तहसील वो खन्ना है। तो इस करके बहुत उन्होंने जोड़ा विश्व प्रसिद्ध भगत जी होए ने उन्होंने जीवन बारे तुम सारे जाणू हो। उन्होंने मंग में लैके काफ़ी बार साढ़े समाजिक जथेबंदियां ने सरकार ने मंग की सी भी शहर के कोई ना कोई उन्होंने याद लई उन्होंने समर्पित कोई ना कोई अजी संस्था लाई जाए ताकि उन्होंने नाँ साढ़े आने वाले पीढ़ियां तक वह उन्होंने जाणू कर सकन। सो अज मैं पंजाब सरकार का बहुत बहुत और खास तौर तो मुख्यमंत्री पंजाब सरदार भगवंत मान जी का बहुत बहुत शुक्रगुजार हाँ कि उन्होंने अज पहली शुरुआत की है भी भगत जी के नाँ जो ट्रामा सेंटर है साढ़े मतलब शहर के नाँ अज भगत पूरन सिंह जी ट्रामा सेंटर रखे। मैं अपनी तरफों और पूरे समाज की तरफों मैं उन्होंने बहुत बहुत शुक्रगुजार हाँ। समूह खन्ना वासियों प्यार भरी सत श्री अकाल नमस्कार। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। अज साढ़े खन्ना वासियों समूह खन्ना वासियों बड़ी माण वाली गल है कि पंजाब के हरमन प्यारे मुख्यमंत्री सरदार भगवंत सिंह जी मान साहब ने खन्ना सिविल हस्पताल के अंदर जिहड़ा ट्रॉमा सेंटर चल रहा उहदा नाम सेवा दे पुंज पद्म श्री भगत पूरन सिंह जी के नाम के उत्ते रखे है। और इस गल लई मैं सरदार भगवंत सिंह जी मान साहब सीएम पंजाब का तह दिल तो धन्यवाद करदा है। और उन्होंने साढ़े नाल प्रोमिस भी किया वादा भी किया कि आने वाले समय के अंदर खन्ने के सिविल होस्पिटल नूं बहुत ही आधुनिक मशीनों के नाल लैस किया जाऊगा ता जो जेड़े मतलब के कोई केसिस आते हैं चाहे वह किसी भी किस्म के होन इलाज के होन एक्सीडेंट के होन या किसी भी किस्म के केसिस होन उन्हां नूं उरों रैफर करके ना भेजा जाए उन्हां दा उरे प्रोपर इलाज हो सके और लोगों नूं एक फ्री दे विच इलाज और डोर स्टैप ते मिल सके और आधुनिक इलाज मिल सके जिहदे लई आने वाले समय च खन्ने दे सिविल हस्पताल का नव निर्माण किया जाऊगा। उहदे अंदर बहुत कुछ चेंजेस कीतियां जाणगियां उहदे इंफ्रास्ट्रक्चर नूं ठीक किया जाऊगा उस तो अलावा मतलब उत्थे पार्किंग दे सिस्टम नूं ठीक किया जाऊगा। बठिंडा दे धोबी बाजार विच ट्रैफिक नूं सुचारू ढंग नाल चलाउण दे लई ट्रैफिक पुलिस अते ट्रैफिक मार्शलां ने दुकानदारां नूं बेनती करके फुटपाथ तों समान चुक्कण दी अपील कीती क्योंकि दुकानदारां वल्लों फुटपाथ ते दुकान दा समान रख के फुटबॉल अते नजायज़ कब्जे कीते होए हन ते गाहकां नूं लंघण विच भारी मुश्किलां आ रहियां हन। बहुते दुकानदारां ने इस विच सहमती जताई पर कुछ नाराज़ भी होए। मेरा नाम संदीप गर्ग प्रेजीडेंट वीर कलोनी मार्शल बठिंडा ट्रैफिक मार्शल बठिंडा। कल सरदार अमरीक सिंह इंचार्ज ट्रैफिक सारे मार्शलों लैके ट्रैफिक के जिन्हें भी मुलाजमान लैके मीटिंग की गई उन्होंने एक विचार वटांदरा होया कि जिहड़ी शहर के ट्रैफिक की समस्या आती है वह आपां की हल करिए। अज वह सारे मार्शलों ते ट्रैफिक मुलाजमान लैके वख-वख बाजारों च गए कई बाजारों के फुटपाथा के कब्जे किए गए हैगे आ उन्होंने रोकया गया कि ये कब्जे हटा लो ता कि जी पब्लिक नूं भी कोई भी समस्या ना आए कि जो पब्लिक फुटपाथ तो चलती है तो उन्होंने रस्ता नहीं मिलता वो बचाले चलते तो उन्होंने पब्लिक नूं ट्रैफिक की बहुत समस्या आती है। असी फिर भी सारे शहर वासियों इको अपील करते हैं कि वो ट्रैफिक पुलिस का बहुत बड़ा सहयोग करन ता कि आपां नूं कोई ट्रैफिक की समस्या ना आवे। तां ऐ चंगे काम का विरोध हुंदा हुंदा माड़े काम का कदे विरोध नहीं हुंदा हुंदा। धोबी बाजार दे विच इक दो दुकानां ने इस समस्या का इहदा जिहड़ा रोस किया हैगा बाकी सारे नाल हैगे आ। मेरा नाम सब इंस्पैक्टर अमरीक सिंह है मैं इंचार्ज ट्रैफिक बठिंडा लगा हुआ। अज असीं ट्रैफिक मार्शल नाल लग के जिहड़े पंजाब दे पूरे पंजाब पुलिस वल्लों ट्रैफिक मार्शल बनाए गए आ लगभग हर एक डिस्ट्रिक्ट के है। अब असं बठिंडा के कल असी मीटिंग की सी उन्होंने अज नाल लैके आर ई समाज चौंक धोबी बाजार तो रेलवे रोड से थोड़ा मोटा किया गया पब्लिक को अवेयर भी किया कुछ फुटपाथों के उत्ते समान रखे बैठे थे लोग दुकानदार उन्होंने कहा भी आपको अपना समान अंदर करो दुकान कुछ दुकानदार जो हम पक्के कब्जे करी बैठे रोज तो पाँगे पाँगे असी नोट्स असी कोई कारपोरेशन वालों नहीं असी ट्रैफिक की समस्या वास्ते चले हुए हैं असी ट्रैफिक की समस्या हल करनी है जोड़ा नोट्स देना और नगर निगम का काम है। एक बार चुकाता उन्होंने वो लेकिन कुछ आदत तो मजबूर है वो फिर रखेंगे असी आपका काम कंटिन्यू रखा डेली करा चुकावे डेली असी ट्रैफिक समस्या ट्रैफिक उलंघना किसी नहीं कर देंगे ट्रैफिक नियमों की उलंघना ना हटन असी नगर निगम लैके उन्होंने समान करावे जब्त करावे नगर निगम को। लोग अजे भी नहीं समझते अपने घर अजिहे जानवर रखते हैं जिन्हों उ पाबंदी लगी हुई होंगी है। मामला गुरदासपुर के पिंड कोटली भाम सिंह तो सामने आया जिथे एक
13 साल के बच्चे नू पिटबुल कुत्ते ने बुरी तरह नोच लिया। जेकर बाप नाल ना हुंदा तां शायद उसकी जान भी जा सकती सी। कुत्ते का मालिक मौके तो अपना कुत्ता लैके घर चला गया। जख्मी बच्चे नू इलाज लई बटाला दे सरकारी हस्पताल भर्ती करवा दिता गया। मेरा नाम गुरप्रीत सिंह। हाँ जी, मैं ते मेरा डैडी आउण डे सी ते उन्होंने ना जान के कुत्ता छड़ता ते मैनू बजड़ी ते ढालिया ते मेरा कन्न वड़ता ते लहू वगण डिया पिया। कुत्ता पैट बोली ही ते डैडी मेरे ने रगा तो फड़ के कुत्ते दे ते चुक के बड़ा मारा फिर छड्डिया। जो डैडी मेरे का ना कला मोटरसाइकिल का ना प्लग शार्ट हो गया तो मैं चाबियां लैके जा रहा हूँ तो आंद वक्त उन्होंने कुत्ते ने मैनू छड़ता तो मैं फड़ लिया उन्हें कुत्ते ने। हरदीप कौर वो भाजी जो डैडी खट पा गया है वो नाल मगर गया वे भी मैं डैडी कोल चलिया उधरों डे ही तो ये वाले वेख के कुत्ते ने जो ये दुआले होया तो घर मुंडा जरा उन्हें कुत्ता ही छड़ दिता हाथ चो छड़ दिता फटाफट तो कुत्ते ने इनू ढा लिया वा ये डैडी ने मुड़ के इनू छुड़वाया वा कि उन्हें खिच के उत्तों कुत्ता मूँह कुट के कुत्ते का तो फिर उन्हें उत्तों ला के छुटिया वा तो फिर इन्हू थल्यों कढ़िया मुंडे ने। वो जवान ही काफ़ी मतलब इन्हें भाजी होना वाग दाड़ी वाला वा मुंडा जवान आ उन्होंने नहीं छुटाया तो कुत्ता छड के परे होकर खलो गया तो वो तो प्यो ने लाया वो उत्तों कुत्ते उन्हें कख नहीं किया नहीं अजय नहीं जो दिती। डॉक्टर गुरपाल सिंह पेशेंट डॉग बाइट हैगी है जी इंजैक्शन वगैरह लाते हैं डॉग बाइट का इंजैक्शन जो एंटी रेबीज वैक्सीन आँगी वह भी लगाती है टैटनस सारे ट्रीटमेंट जो फर्स्ट एड देती है बाकी अंडर ऑब्जर्वेशन एडमिट कर लिया उनका तो स्टेबल है हूँ। कन्न काफ़ी ज़्यादा कटाया गया वो स्टिच लगनी है पर स्टिच हाले नहीं लगाने एक दो दिन बाद स्टिच लगने काफ़ी डूंगे कन्न कटाया गया जी। अज तरन तारण के नगर कौंसल के सफाई सेवक यूनियन सरकार खिलाफ रोस प्रदर्शन ते धरना लगाया गया ते पंजाब सरकार खिलाफ मोर्चा खोल दिता। धरने ते बैठे सफाई सेवक यूनियन वालों आगुआ ने दस्या कि विधानसभा चोणां वेले साडे नाल वादा किया गया सी पर अज तक उन्हां दीआं मंगां पूरीआं नहीं कीतीआं गईआं करके लगाया कि सानू घट तो घट चार चार पाँच पाँच महीने हो गया वा कि तनखावां नहीं दित्तीआं ते कम साडे कोल रैगूलर लिता जांदा वा कई सदा तो अं भी साल हो गया कम करदिआं ना सानू पक्किआ कीता जांदा उत्तों धक्काशाही साडे नाल हो रही आ कोई साडा वाली वारस नहीं इत्थे हैगा ना कोई सानू कोई पुछदा ना कि जे साडे MLA साहब आ उन्होंने भी नहीं अज तक साडा मतलब कि पुछ पड़ताल की कि तुसीं मरे हो कि जींदे हो मैं क्या कोई नहीं सानू हैगा तो जिहड़े जिम्मेदार आ साडे वो सानू कि अं पुछी दे तनखावां तो कहिंदा भैन जी कम करना तो करो तनखावां दा मैनू नहीं पता तो नहीं तो घर नू जाओ तो अं भाजी अके साडे हुण की करिए दसो साडा तो राशन भी लोगों ने बंद करता बच्चों भी स्कूलों चो अगले फीसा मंगन दे दसो कितों देनिया एक कहिंदे साडे कोल हैगी तनखावां जिहड़ी ठेकेदार सिस्टम है पिछों बंद होई दी आ तो इत्थे ठेकेदारी चलाई जांदी साडे नाल होर शहरां च पक्के कीता वा तो साडे तरन तारण च पक्के नहीं कोई कीता रहा इन्हां ने तो बस अं तो यही चाहवांगे कि सानू पक्के कीता जाए रैगूलर कीता जाए और साड़िया तनखावान का प्रबंध किया जाए। हाँ जी भाजी कि घट तो घट चार पाँच महीने हो गए MLA साहब आए अज तक सूँ पूछा ही नहीं कभी सूँ मतलब कि उन्होंने कट्ठा करके पूछा ही नहीं कि ताकि दुख तकलीफ हैगी या ताकि की टेंशन आ कभी नहीं सूँ आन के उन्होंने कट्ठा करके पूछा भी असं इन्हों ने कोई मीटिंग रखीए या कोई सलाह लीए कि तुम कोई तकलीफ नहीं हैगी ना कभी साढ़े कोई सीवर वाले ना कोई झाड़ू वाले सूँ तो बिल्कुल नहीं ना अज तक धक्केशाही सिर्फ चली जाती है तो किन्ना दाओ कि जनवरी तो लैके फरवरी मार्च अप्रैल तक तनखा मिली तो अगोए कोई तनखा नहीं मिली सानू भाजी जाने सानू जे तो पक्के किया जाएगा तो भाजी मतलब कि सही आ जे ना पक्के करनगे तो साडा काम इदा चलेगा तनखावां साडियां दित्तियां शहर च गंद पाया जाएगा ठीक है कूड़ा खिलाया जाएगा ठीक है ना जिहड़ा ही अफसर आउंदा वा इहो ही कहिंदा वा सबूत देई जाओ बच्चियां दे आओ सबूत बीबियां दे लियाओ बंदियां दे लियाओ सबूत इकट्ठे करी जांदे आ एंड किसी चीज़ का नहीं है एंड हूँ अं आप खुद अपना करांगे ठीक है ना जब साढ़े ना इंसाफ कर दे सीधे होकर साढ़े ना टक्कर जाए असी रेहड़ियाँ इस कारण लाइया वा अज ये रेहड़ियाँ खाली लगियां वा कल तो भरिया लगन गियाँ तो सारे चौंकों च सारिया सड़कों गंद खिलर जाऊगा साड़ी सपोर्ट करन हाँ जी भी पी पी साल नौकरी करद्यान हो गया तो तनखावें इन जिन्नी कुड़ी ने लोसमेंट की इन अज पटियाला शहर के बस अड्डे चौंक से वड्डा हादसा हो गया जदों तेज़ रफ्तार बस अपना संतुलन गवा के दूजे पासे चली गई तो यूनियन विच खड़े आटो रिक्शा नाल टकरा गई। स्थानक लोगों का कहना है कि ड्राइवर नूं दिल का दौरा पै गया जिस कारण वह अपना
संतुलन गुआ बैठा। बाहर आल बीमार ड्राइवर नो हस्पताल पहुंचा दिता गया है। कमलेश कुमार जी, होया कि मैं राज बकरौनी तो इधरों आ रहा थी, मैं देखा एकदम तेजी नाल बस इधर मुड़ी है, बीच रुक गया के मैं उत्थे रुक गया, मैं फिर आके स्कूटर बाद उरे लाया, बंदे आ गए जख्मियों हस्पताल लैके गए, ड्राइवर को चट्टा भी लगी आ गया, ये थोड़े सामने डैमेज भी होया, तो पी आर टी सी चाहिए भी कंप्लेट भी इन्होंने कुछ ना कुछ दिता जाए। यह है चौक, यह शुक्र है परमात्मा का, उस टाइम नीली बत्ती हो चुकी थी तो लोग लंघ गए थी, बाद रेड हो गया, जगह रेड बत्ती होती तो मौके के उत्ते 40-50 बंदे उन्हें रगड़े गए नीचे। कारण यह जी, बस जी उतो आ रही है, उन्होंने बस अड्डे जाना है और बत्ती देखते हैं भी लाल है नीली है, मैं लंघना है, मेरा टाइम हो गया, उन्होंने पता नहीं है कि लाल बत्ती होने वाली है, और स्पीड जा चक्कन की कोशिश करते उन्हें मोड़ने की कोशिश करते उन्होंने संतुलन बिगड़ गया। लोग कहने लगे भी ड्राइवर अटैक हुआ है, उन्हें मानव की बीमारी का किसी को पता नहीं की होया की नहीं होया, कुछ नहीं कह सकते, पर परमात्मा जो है बच गया सारे। माइनिंग माफिया ते सर्जिकल स्ट्राइक ते हरियाणा दे वातावरण ते माइनिंग मंत्री मूलचंद शर्मा ने कहा है कि नजायज माइनिंग करन वालियां नूं बख्शा नहीं जाएगा ते खास करके पत्थरां दी चोरी करन वालियां ते सख्ती कीती जाएगी। उन्हां कहा कि इस मुहिम लई 600 पुलिस कर्मचारियों नूं लगाया गया है। प्रदेश के मुख्यमंत्री जहाँ बहन भाइयों को राखी बांधने के लिए आएंगे उनके लिए हमने फ्री सेवा रखी है कि बहने अपने भाई को राखी बांध कर, राखी का त्यौहार है और हमारा पर्व है, उसके लिए प्रदेश के मुख्यमंत्री की तरफ से उनको फ्री बस की जाएगी। इसके अलावा सर, जिस तरीके से नूह में मामला हुआ था उसके बाद सर्जिकल स्ट्राइक करने की तैयारी है खनन माफियाओं पे, क्या तैयारी है सर? नहीं बिल्कुल, जो भी है कार्रवाई जारी है, कार्रवाई एक एक जो ट्रक है डंपर है जो लोग इस तरह के काम करते हैं, जो इस तरह चोरी छुपे पत्थर तोड़ के खिलाफ कार्रवाई करेंगे और सख्ती के साथ करेंगे। इस तरह की जो बेकायदी करती है, इस तरह DSP को जान गंवाने ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई करें, आने वाले समय कभी करेंगे। कोई जिला स्तर पर भी तैयारी की? नहीं, जिला स्तर पर तैयारी है, हमारे 600 पुलिस के आदमी लगाए हुए इसमें। आम आदमी पार्टी के सीनियर आगुआ ने अज इत्थे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान कहा कि PLC के आगू 500 नजायज बिल्डिंगां दी लिस्ट देण ते कारवाई असी करांगे। आप दे शहरी प्रधान तेजिंदर मेहता, सीनियर आगू कुंदन गोगिया, राकेश गुप्ता, KK सैगल, संदीप बंधु, किशन चंद बुद्धू ने कहा है कि जो नगर निगम या संबंधित विभाग वालों नजायज बिल्डिंगां ते कारवाई हो रही है सारी सही अते जायज है। आगुआ ने कहा कि कारवाई कांग्रेस के आगुओं विच भेजियां गईयां शिकायतां ते आधार ते कीती जा रही है। नहीं देखो, मीडिया का बहुत बड़ा रोल होगा, जदों तक सानू पता ही नहीं होगा कि इस काली भेड केड़ी है, जे तुसी सानू नाम नशर कर दोगे, जे तुसी नाम नशर कर दो एज ए डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट, मैं इस चीज़ की जिम्मेवार लैंना, जे किसी इलीगल एक्टिविटी के साडा कोई आम आदमी पार्टी का नुमाइंदा ये शामिल है तो वो उपर असी अपने पार्टी प्रधान न सख्त एक्शन लैण वास्ते बेनती करांगे कि जल्द तो जल्द इन्हां दे उपर एक्शन लिया। मैं 22 नंबर फाटक ते पार्किंग बढ़ाने दे नाम ते लै पार्किंग नू लैके सिर्फ उत्थे जदों असीं कमिश्नर साहब कोल गए उन्होंने ठेकेदार नू जरूर कहता, पर उही गल विच फिर इनवॉल्वेशन सी जिहड़ी ओह आम आदमी पार्टी दे सी। सर देखो, अज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं आपां, अक्सर कई किसी ना किसी फंक्शन दे विच मिलदे हां, बड़ा भाईचारा अपना कायम है कि आप एक दूजे नाल हरेक गल सांझी भी कर लें, तो मैं दुख भी है इस गल का कि तुसी मेरे नाल हल तक इस गल नूं सांझा नहीं किया कि इहदे विच साडी पार्टी की कितना कितने जे बदनामी हो रही है, तो जेकर तुसी मैनूं टाइमली दस दिया करो तो असीं उहनूं जल्दी उस चीज़ दे हल कर। मैं तो जी जिहड़े 22 नंबर फाटक इक चावला नजायज कॉलोनियां बणियां उहनां दी लिस्ट IS अफसर ने दे दी पुलिस नूं, बिना मुकदमे दर्ज कर दो, मुकदमे बणे। सब तो पहले एक्शन प्लान करने को कि जल्द तो जल्द इन्हां जिहड़े उत्थों दे रेजिडेंशियल ने उन्होंने जिहड़ियां उत्थों सहूलतां जिहड़ियां डिपार्टमेंट ने देनियां ने। अज अजनाला विच 3 नकाबपोश लुटेरियां ने गन पॉइंट ते एक दुकान विच लुटपाट की। दुकानदार मुताबिक 3 नकाबपोश लुटेरे आए ते वारदात करके दुकानदार पासों 75,000 लैके फरार हो गए सन। बाहर आल पुलिस CCTV कैमरे की जांच कर रही है। सर मेरा नाम सुरेश कुमार है जी, मेरी दुकान का नाम लब्बे मार्बल पिंड पक्के है। मैं दुकान तो सेल के पैसे जी 76,000 रुपया
7:20 का टाइम से लैके जा रहा घरों घर में जान लगा सीगा। मैं सड़क पर पहुंचा तो 3 जने मोटरसाइकिल से आए हैं, उन्होंने का 2 जने को पिस्तौल सके, उन्होंने मैंने पिस्तौल उठा के मेरे को पैसे लुट के खो के फरार हो गए। मैं मांग करता कि दोषियों खिलाफ कार्रवाई की उन्होंने फड़िया जाए। नहीं सर, पहला उन्होंने कोई नहीं। सानू इतलाह मिली सी कि इतने लद्दे मार्बल है नाला रोड के उत्ते अमृतसर रोड के उत्ते नाले, जिन्हें अज्ज कोई 3 नकाबपोश व्यक्ति आए थे मूँह बदे से करने तो खो करके पिस्तौल उठा के फरार हो गए। जिन्हें कानून अभियान ले लिया, कानूनी कार्रवाई की जा रही है, तो लागे लागे सीसी फुटेज संघाली जा रही है। कानून साहब कार्रवाई की जाएगी, चोरों की भाल से खो करने वाले। पठानकोट में पिछले 2 दिनों तो तेज़ बारिश हो रही है, तो बरसात का पानी भोआ के कस्बा तारागढ़ के लोगों के घर तक पहुँच गया, तो प्रशासन लोगों को पानी चो बाहर कढ़ने लिए लग्या होया है। यह मौके पर तहसीलदार लक्ष्मण सिंह ने दसिया है कि तेज़ बारिश कारण काफ़ी नुकसान हो गया, तो लोग भी घर फसे हुए सन, उन्होंने सुरक्षित जगह पर पहुँचाया जा रहा है। की गलबात हुई है सर? इतने पिछले दिन 2-3 दिनों तो बारिश लगातार होने करके उपर पहाड़ों भी जो पानी थले आया इन मैदान उन्हें काफ़ी इतने नुकसान किया, फसलों का घर भी लोगों के आवड़िया पानी, तो वह असं जायजा लैन भी आए हैं। पानी भी अगों फ्लो पानी का बनाया, जो फ्लड लाइक सिचुएशन से उन्होंने कंट्रोल करने की कोशिश की है। तो हूँ जोड़े घर पानी काफ़ी आ गया, जिमें पिछले देखते हैं बंदे उन्होंने रेस्क्यू भी किया जा रहा और माल डंगर का भी उन्होंने ध्यान करके बाहर क्या जा रहा। उन्होंने प्रशासन वालों मानयोग डिप्टी कमिश्नर साहब भी होकर गए, DRO साहब भी आए थे, उस तो पहले मंत्री साहब भी चक्कर लगा के गया। सो इन लोगों के पूरा ख्याल रखा जाऊगा और बनती जी सहायता वे लिख के गौरमेंट में भेजा जाएगा। जिला तरन तारण के पिंड वेईपुर का एक जगराते करन वाले भगत सुखदेव नाहर तो जागरण विच माता जी की पेटा गाउंदिया गलती नाल रैम किया गया। यह वीडियो काफ़ी सोशल मीडिया से वायरल हुई है, चर्चा का विषय बनी, जिस दे चलदिया सुखदेव सिंह नाहर वालों हिंदू संगठनों तो माफ़ी मंगी। सुखदेव सिंह नाहर ने कहा है कि अगे तो कोई यहोजी गलती नहीं करांगे। तो फिलहाल जय माता जी अकाल भगतान। हाँ जी, मेरे को ना जी 23 तरीक न पिंड कलेर एक रैप बोलिया गया माता जी का, वो जो भी मेरे को बोलिया गया जिन्हें भी साढ़े भरावा हिंदू संगठन उन्होंने इस गल से त्रासदी की है, दिल में ठेस पहुँची मेरे हिंदू वीर की, और मैं अपने वीर को दोवें हाथ जोड़ के माफ़ी मांगता जी। अगे तो कोई भी ऐसी रैप वाली भेट या कोई ऐसी भेट नहीं बोलेंगे जिदे उत्ते मेरे वीर या किसी भी धर्म को ठेस पहुँचे। सो मैं थोड़ा अपना सुखदेव नाल और इस संबंध में मैं शिवसेना साढ़े मानयोग पंकज देवेश्वर जी ने भी अमृतसर बुलाया सी और जिन्हें भी मेरे वीर आ उन्होंने इस गलती का मैं माफ़ किया श्री कृष्ण मंदिर ढाडे विच, और जे कोई फिर भी जे किसी के दिल से ठेस पहुँची आ तो मैं माफ़ी चाहना ना को। और जो मैंने फोन आते हैं मैंने बहुत डिप्रैशन यानी कि दिमागी टेंशन दिखती जाती है, हाथ जोड़ के बेनती है कि मैं माफ़ी चाहना अगे तो कोई ऐसी घट नहीं आऊगी जिद रैप या किसी के दिल से ठेस पहुँचे। तहसील गढ़शंकर के पिंड मजारा डिंगरिया के एक व्यक्ति ने कपूरथला जिले के पिंड पाष्टा विखे स्थित धार्मिक डेरे के मुखी ने विदेश भेजने का लारा लगा के 15 लाख रुपए ठग लए। थाना मैलपुर की पुलिस ने कानून की धारा 406-420 अधीन मामला दर्ज करके अगली कार्रवाई शुरू कर दी है। रशपाल सिंह ने दसिया कि उन्होंने जगतार राम तो पैसों की मांग की, तो पहला उन्होंने टालदा रहा तो फिर पैसे देने इनकार कर दिता। रशपाल सिंह ने दसिया कि उन्होंने इसकी शिकायत SSP हुशियारपुर को दे दी है, इंसाफ की गुहार लगाई है। मेरा नाम रशपाल सिंह आ, मेरे डैडियों का नाम श्री बूटा सिंह आ, मेरा पिंड मेरा डिंगरिया आ, तो यह एक बाबा है जी जगतार राम, आ बाबा जी जगतार राम ये पिंड पांचते का आ, तो यह बाहर कनेडा नू बंदे भेजता आ, तो इन्हें मेरा भरा ये दरबार से रंग करने वास्ते गया सीगा, तो ये जो संपर्क के आया तो इन्हें कहा भी मैं कनेडा नू बंदे भेजदा हाँ भी जे कोई जाने वाला चाहवन हैगा तो आड़े विच्चों तो मैं दस दौ। तो मेरे भरा ने घर आ के साडे नाल गलबात की, तो फिर ये जगतार राम बिद अपनी फैमिली लैके साडे घर आया, तो इन्हें कनेडा दी साडे नाल 15 लाख दे विच गल मकाई, तो बकायदा पासपोर्ट वगैरह लैके गया, तो नाल साडे कोल 50,000 रुपया लै गया पासपोर्ट के नाल, तो नाल सानू 1 महीने का टाइम दे गया सी 1 महीने मैं भेज दूंगा, तो ना इन्हें
बाहर भेजा तो ना इन्हें साढ़े पैसे वापस किए तो जो असी इनू पैसे दिते ना इनू दो असी चैक दिते 7 लाख रुपए के दो चैक दिते तो 7 लाख रुपया साढ़े को हैंडओवर भी लैके गया पंचायत के बेच बैठ के लैके गया तो जी ये अपने आप को कहता भी मैं खुसरा हाँ ये खुसरा सदा जी अपने आप में ये 3 बच्चे आ यह हूँ खुसरा सदा अपने आप में यह कहता जी असी बाबे होंने SSP DSP ये सारे कहता साड़ी मानते हैं जो असी कहने साड़ी मानते हैं तुम जो करना कर लो इन्हें बाद में ही सानू ना बाहर भेजा ना साढ़े पैसे दिते लारे लाता रहा थक हार के फिर सानू असी FIR जो इतने दर्ज कराई एप्लीकेशन दी सानू फिर जानों मारन दी धमकी ला पिया देन ये कहना साढ़े को मेरे अन्ने भगत वा भी तेरी फैमिली को खत्म कर देंगे जे तू साढ़े को पैसे मंगना आया जां साढ़े को पैसे मंगे तो हुण असी यही मंग करते हैं इस बंदे ते जे भी जगतार राम ते ते इहदी फैमिली ते जिहड़े साढ़े को पैसे लेके जाते रहे तो सारिआं ते कार्रवाई की जाए इहनूं सख्त तों सख्त इहनूं सज़ा दित्ती जाए जां कोई भी प्रॉपर्टी जां कोई भी प्लांट इहदे नां ते आ वो सरकार उन्हों बेच के साढ़े बिद ब्याज पैसे वापस करे असी यही मंग करते हैं। तो पहला दरखास्त दी SSP दी 2021 दे विच हुशियारपुर SSP दे उन्हें मार कर दी गढ़ सिंह सब डिवीजन तुषार गुप्ता IPS नूं जी जो कार्रवाई चलती रही बिच फिर इलैक्शन आ गई इलैक्शन होने तो बाद सारे पुलिस स्टाफ जो बिजी हो गया जिदे करके साड़ी कार्रवाई रुक गई बिच ही तो फिर उस तो जो फिर नवी सरकार जो बनी तो फिर दोबारा फिर असी दरखास्त दी फिर तुम साड़ी जाके आ सुनवाई हुई है माड़ी मोटी तो फिर भी असी पूरी इन्हें कार्रवाई तो संतुष्ट नहीं हाँ। चैन स्नेचर इकली आ जा रही महिलावां नूं अपना निशाना बना रहे हैं। चैन स्नेचिंग का ताज़ा मामला बटाला तो सामने आया जिथे उजागर नगर गली नंबर 2 विच सरबजीत कौर नामक एक महिला जदों अपने बच्चे नूं स्कूल तो वापस घर लिया रही थी तो घर के बाहर ही गली विच जदों ओह मोपड़ खड़ी करन लगी तो पिछों मोटरसाइकिल सवार 2 नौजवान आए तो महिला के गले विचों 2 तोले सोने की चैन खिंच के फरार हो गए। सारी घटना CCTV कैमरे में कैद हो गई तो पुलिस मामले की जाँच कर रही है। अपने बच्चे नूं स्कूल तो वापस लैके आ रही सी घर गेट अगे पहुँचन तो 2 मोटरसाइकिल सवार पिछों दी आए तो मेरी तकरीबन 2 तोले की चैन जिहड़ी कि गोल्ड की सी खिंच के लै गए। मैं उन्हां दा पिछा किया थोड़ा पर वह गली नंबर 3 दे विचों दी होके तो मेन रोड तो फरार हो गए। इस संबंधी मैं चौंकी अर्बन स्टेट अपनी शिकायत दर्ज करवाई। उन्होंने भरोसा तो दिता कि इस संबंधी वो मुलजम फड़े जाएंगे तो कानूनी कार्रवाई की जाएगी पर अजे तक वो फड़े नहीं गए। तो वो स्पलेंडर मोटरसाइकिल के सवार सन जिहदी अगली नंबर प्लेट है नहीं सी ते पिछली नंबर प्लेट भी अद्धी टुटी हुई सी सिर्फ 2 डिजिट दिख रहे सन जिहड़े 2 नंबर सीगे वो 67 नंबर सीगा 67 नहीं पहला तो नहीं मैं कभी उन्होंने देखा नहीं है पर इदा घटनावां हुण आम सुनन च आ रही सीगियां बट ये घर के अग्गों ही चोरी हो जाना इहदा मतलब घर के गेट अग्गों एक हिसाब नाल तो घर के अंदरों ही चोरी होना है। मेरी प्रशासन नूं अपील है कि इदा दीआं जिहड़ीआं घटनावां वा उहनां नूं रोकिया जावे ते साडे वर्गियां नूं इनसाफ दवाया जावे तां कि इह सिर्फ एक चोरी दी घटना जिहड़ी आ एक बहुत वड्डी घटना भी बन सकदी सीगी जे मेरे कोल एक छोटा जिहा बच्चा सीगा जदों स्नैचिंग करदे टाइम जे आपां डिग जांदे जां कुछ भी हो जांदा ते इस वास्ते कौन जिम्मेवार सीगा। प्रशासन क्यों नहीं अजिहे लोकां ते कारवाई करदा क्यों अजिहे लोक खुल्ले घूम रहे आ क्यों इदा ने मोटरसाइकिल सड़कों पर चल रहे हैं जिन्हों दी नंबर प्लेटा ही नहीं आ जिन्हों दी पिछलिया नंबर प्लेटा भी वो टुटिया हुई सिर्फ 2 डिजिट देख रहे हैं 67 उन्हों तो आप किदा की लभांगे अजिहे आपां प्रशासन क्यों नहीं इन्हों लोगों ने चलान कटदा है क्यों इदा ने मोटरसाइकिल गड्डिया इदा ने क्यों घूम रहे हैं। अज लुधियाणा के गिल रोड विखे रामगढ़िया कौंसल ऑल इंडिया रामगढ़िया बोर्ड ऑर्गेनाइजेशन के वलों गरीब और जरूरतमंद लोगों के लिए फ्री होम्योपैथिक डिस्पेंसरी शुरुआत की गई। पत्रकारों नाल गलबात करदिआं प्रबंधकों ने कहा कि जो काम समय दीआं मौजूदा सरकारां नूं लोक हितां दे लई इहो जिहे काम करने चाहीदे पर उन्हां कम्मां नूं निजी संस्थावां दे वलों कीते जांदे हन। पर मैं समझदा हाँ कि इस होम्योपैथिक डिस्पेंसरी दे नाल लोगों नूं बहुत लाभ मिलेगा। कल जी सारिआं नूं वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। मैं डॉक्टर परविंदर कौर होम्योपैथिक कंसल्टेंट हाँ ਅਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸਰਦਾਰ ਅਵਤਾਰ ਸਿੰਘ ਬਿੱਤਾ ਜੀ ਦੇ ਆਫਿਸ ਵਿਖੇ ਇੱਕ ਫ੍ਰੀ ਹੋਮਿਓਪੈਥਿਕ OPD ਔਰਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਕਿ ਜੋ ਟਾਈਮਿੰਗਸ ਨੇ ਉਹ ਮੋਰਨਿੰਗ 10 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 12 ਵਜੇ ਤੱਕ ਦਾ ਟਾਈਮ। ਹਾਂਜੀ ਹੋਮਿਓਪੈਥੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਕਵਰ ਅਪ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਐਵਰੀ ਟਾਈਪ ਆਫ ਅਕਿਊਟ ਐਂਡ ਕਰੋਨਿਕ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਨਵੀਆਂ ਅਤੇ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ।
मैं समझदा इस तो अच्छा उपराला नहीं हो सकता। अज दे युग च जब सेहत सेवावां महंगियां बहुत हैं, सरकारां वल्लों पर्याप्त इंतजाम नहीं है, तो उत्थे एक इलाके दे विच डिस्पेंसरी खोलना जिहड़ी हर हफ्ते पेशेंट्स नूं देखूगी भी ते मुफ्त दवाई भी देगी, मैं समझदा इस तो ज़्यादा अच्छा नेक काम नहीं हो सकता। ये जिहड़ी हैगी है जी डिस्पेंसरी शुरुआत ओवरला कोड मिलरगंज गुजरी इंडस्ट्री इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड का जिहड़ा ऑफिस है जी, तो इत्थे रामगढ़िया कौंसल का भी ऑफिस है। इस जगह दे विच रामगढ़िया कौंसल ते सुख प्रसाद चैरिटेबल ट्रस्ट दे सहयोग द्वारा जिहड़ी इत्थे अपना डिस्पेंसरी खोली गई है, क्योंकि लोगों को अजकल जिहड़ी दवाई है बहुत ही कॉस्टली है, तो डॉक्टरों ने जिहड़ा D4 डॉक्टर हुंदा कईआं ने तां जिहड़ा पेशा वा इह पैसे कमाउंदा ही बनाया होया। सो इस करके असीं चाहुंदे हां वी असीं लोगों को जिहड़ी फ्री सेवा दित्ती जा सके, जिहड़े जरूरतमंद हन, कोई दवाई करके औखा ना रहे, कोई बीमारी विच गलतान ना होवे। सो इस करके असीं सारिआं ने डिसीजन लिता, हरीश राज ढांडा जी, गुरमीत सिंह जी कुलार, जथेर हरभजन सिंह डंग साहब, इन्हां सारिआं दे सहयोग द्वारा असी जिहड़ा हैगा वा ये डिस्पेंसरी का उद्घाटन अज किया गया, तो ये असी जिन्ने भी लोड़मंद है इन्हां टोटल सारी दवाई फ्री दित्ती जाएगी। सावण का महीना होवे ते तियां ना लगन, ये किवें हो सकता है? इसे विरसे नूं संभालण लई सुल्तानपुर लोधी दे पिंड मेवा सिंह वाला विच तीज का त्यौहार बड़े धूमधाम नाल मनाया गया। इस मौके पर कुड़ियां ने गिद्धा पाया ते रवायती बोलियां पा के इस दिन नूं मनाया। इस खास मौके मेहंदी, लाल परांदी, पुरातन गाने, पंजाबी जुत्ती, सुंदर चूड़ियां दे मुकाबले भी करवाए गए। मेरा नाम रणदीप कौर है, साढ़े पिंड का नाम है मेवा सिंह वाला, तो असी इतने सारे जने तीया का त्यौहार मनाने करके इकट्ठे हुए हैं। और तीया का त्यौहार जिहड़ा वा ये हुण साढ़े विरसे विचों अलोप हो रहा है, इस करके हुण असी नवीं पीढ़ी ने यह शुरू किया, तो इस नाल साढ़े जिदा नाल पिंड दे सारे लोग इकट्ठे होकर मना रहे हैं, तो पिंड दी धीआं भैणां वह भी इत्थे शामिल हुई हैं, इहदे नाल जिदा सारिआं नूं इकट्ठे होकर एक दूजे नाल मिलण दा मौका मिलिया। इत्थे जिदा कुड़ियां ने रल के गिद्धा गिद्धे दा भंगड़ा बच्चिआं ने छोटे छोटे बच्चिआं ने, तो बाकी बीबियां जिवें कोई गीत साग कुछ भी जो पंजाबी विरसे विच सी सब कुछ उहदे बारे दस्सांगे। ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰੀਦਾ, ਪਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਸਾਡਾ ਪੁਰਾਣਾ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਆ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਇਹਦੇ ਵੱਲ ਗਏ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਫਿਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਰੀਦਾ ਵਾ, ਮਤਲਬ ਗਿੱਧਾ ਪਾਈਦਾ, ਚਰਖਾ ਕੱਤੀ ਦਾ ਕਰੀਦਾ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਇਹਨੂੰ ਕਰਨ ਲੱਗੇ, ਫਿਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ। ਫਿਰ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਹੀ ਬਣਾਈਦਾ ਸੀ, ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਬੰਨੇ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹ ਮਨਾਈਦਾ ਆ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਕੁੜੀਆਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ, ਨੌਵਾਂ ਨੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜਿਹੜਾ ਔਰਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਵਾ, ਅਤੇ ਪੁਰਾਣੇ ਕਲਚਰ ਜਿਹੜਾ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਆ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਸਾਂਭਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਆ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਇਹਦੀ ਰੂਪ ਰੇਖਾ ਜ਼ਰੂਰ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਪਰ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਆਈਟਮ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀਆਂ, ਗਿੱਧਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਪਾਇਆ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਸਾਵਣ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਅਤੇ ਤੀਆਂ ਦੇ ਦਿਨ ਹਰ ਸਾਲ ਤੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹਨ, ਅਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਗਿੱਧਾ ਭੰਗੜਾ ਪਾ ਕੇ ਤੀਜ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਮਨਾਉਂਦੀਆਂ ਹਨ। ਇਸੇ ਕੜੀ ਤਹਿਤ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਸਥਾਨਕ ਹੋਟਲ ਵਿੱਚ ਤੀਆਂ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਖਾਸ ਮੌਕੇ ਦਿਸ਼ਾ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੀ ਚੇਅਰਪਰਸਨ ਬੀਬੀ ਹਰਦੀਪ ਵਿਰਕ, ਉੱਗੀ ਗਾਇਕਾ ਆਰਦੀਪ ਰਮਨ, ਬੀਬੀ ਕੁਲਦੀਪ ਕੌਰ ਕੰਗ, ਬੀਬੀ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਲਾਂਡਰਾ, ਅਮਨਜੋਤ ਕੌਰ ਰਾਮੋ ਵਾਲੀਆ, ਬੀਬੀ ਸੁਹਾਣਾ, ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਕੌਰ, ਗਗਨਦੀਪ ਕੌਰ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਉੱਗੀਆਂ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਹਾਜ਼ਰ ਸਨ। ਬੀਬੀ ਹਰਦੀਪ ਕੌਰ ਵਿਰਕ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਤੀਆਂ ਸਾਡਾ ਅਮੀਰ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਹਰ ਸਾਲ ਮਨਾਉਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਹਨ। ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਤਾਣਾ ਬਾਣਾ ਉਲਝਦਾ ਹੋਇਆ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪ ਦੇ ਰਾਜ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਵਿਧਾਇਕ ਧਮਕੀਆਂ ਦੇ ਰਹੇ ਹਨ, ਉੱਥੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ
अफसर शाही नौजवानों को तंग परेशान कर रहे हैं। ताज़ा मामला बठिंडा का है, जिथे कंडक्टरी के लाइसेंस लैण लई नौजवान RTO मैडम कोल गए पर वह साइन नहीं कर रहे, जिसनों लैके नौजवानों ने RTO मैडम खिलाफ धरना प्रदर्शन किया। भोला सिंह जी, भोला सिंह जी इतने बैठे की कारण की कितने साढ़े ये कंडक्टरी के पोस्ट आ गए थे, उन्होंने खतरा जी लाइसेंस अप्लाई किए, 10 दिन हो गए सू भगाई करने, साड़ी कोई सुनवाई नहीं हो रही। RTO मैडम को असं आखा दिए भी साढ़े लाइसेंस अप्रूव कर दिए, असं पोस्ट भर दिए, अज सा लास्ट दिन है जी, कल शनिवार तो ऐतवार का लाइसेंस ही बंद आई हूँ। साढ़ा यही मैडम बेनती है भी साडा लाइसेंस अप्रूव किया जाए, सानू लाइसेंस मिल जाए अज्ज से अज्ज। ਤੁਸੀਂ ਧਰਨੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਕਿੰਨੇ ਚਿਰ ਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਸਵੇਰ ਦੇ ਆਏ ਬੈਠੇ ਜੀ, ਕੱਲ ਵੀ ਆਏ, ਪਰਸੋਂ ਵੀ ਆਏ ਜੀ, 3 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਸਾਨੂੰ 4 ਦਿਨ ਆਉਂਦੇ। ਕਦੋਂ ਦਾ ਸੰਤ? ਕੈਥਲ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਹਰਿਆਣਾ ਵਿਕਾਸ ਬਾਲ ਪਰਿਸ਼ਦ ਵੱਲੋਂ ਰਾਜ ਪੱਧਰੀ ਹਰਿਆਲੀ ਤੀਜ ਉਤਸਵ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਰਾਜਪਾਲ ਨੇ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕੀਤੀ ਤੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਰਾਜ ਮੰਤਰੀ ਕਮਲੇਸ਼ ਟਾਂਡਾ ਨੇ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਜਿੱਥੇ ਤੀਜ ਦੀ ਵਧਾਈ ਦਿੱਤੀ, ਉੱਥੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੱਜ ਔਰਤਾਂ ਹਰ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਹਨ ਤੇ ਇਹ ਅੱਜ ਦੇ ਸਮਾਜ ਲਈ ਮਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਉਤਸਵ ਜੋ ਹੈ, ਹਮ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਕੈਥਲ ਮੇਂ ਹਮ ਉਤਸਵ ਕਰੇ, ਹਰ ਵਾਰ ਜੋ ਹੈ ਹਮ ਰਾਜਭਵਨ ਮੇਂ ਹੀ ਕਰਤੇ ਥੇ, ਲੇਕਿਨ ਹਮਨੇ ਸੋਚਾ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਜੋ ਹੈ ਹਮਾਰੇ ਬਾਲ ਕਲਿਆਣ ਪਰਿਸ਼ਦ ਕੇ ਓਰ ਸੇ इस बार खैतल में करना, ग्रामीण क्षेत्र में ग्रामीणों तक पहुंचना, ये हमारा विचार था, इसलिए हम यहाँ पर थे। मुझे बहुत खुशी है, महिला बहुत ही जो है हमारे उत्सव में बहुत अच्छे भाग लिए, आज महिला हर क्षेत्र में आगे बढ़ रही है, चाहे शिक्षा में हो, स्वास्थ्य में हो, या रोजगारी में हो, कौशल में हो, या मिलिट्री में हो, और या पूरे साइंस में, हर क्षेत्र में महिला आगे बढ़ रही, फिर भी अपना देश का जो भी सांप्रदाय है, संस्कृति है, उसको कायम रखना महिला की शोभा होती है। तो इसलिए ही जैसे उत्सव महिलाओं को श्रृंगार करके और परिवार को, समाज को, देश को एकता रखने के लिए ये उत्सव मनाए जाते हैं। कांग्रेस पार्टी जिला कपूरथला के मुड़ चुने देहाती प्रधान अमरजीत सिंह ने आम जनता नाल आ रही मुश्किलों बारे विचार चर्चा की। उन्होंने कहा कि हल्के विच जेड़े विकास कार्य कांग्रेस ने शुरू करवाए सन आप दे बंद करवा दिते हैं, तो हुण स्थिति यह है कि लोग परेशान हैं। मैं समझदा कि जदों तो सरकार बदली आ, पिंडां दे विच सारे विकास के काम रोक दिते गए, सरकार ने बनदिआं सार सब तो पहला जिहड़ा फैसला लिया कि पिंडां दे विच चल रहे काम, चाहे वह छप्पड़ां दे सी, चाहे वह गलियां दे सी, चाहे वह सीवरेज दे सी, इन्हां नूं आउंदिआं ही सरकार ने रोक दिता। और उत्तों अगे मानसून का सीजन शुरू होना सी, बरसातां शुरू होणियां सी, जदकि पहल की होनी चाहीदी आ कि बरसातों तो पहलां जो सीवरेज दे काम आ, जो छप्पड़ां दे काम आ, वह कंप्लीट होने चाहीदे आ, गलियां दे काम कंप्लीट होने चाहीदे आ। सरकार बनण तों बाद दे विच इन्हां नूं सब तो पहलां यह ध्यान देना चाहीदा है कि जिथे जिथे काम चल रहे आ उन्हां कम्मां नूं कंप्लीट कराइए, ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਾ ਆਵੇ। ਅੱਜ ਹਾਲਾਤ ਇਹ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਬਲੋਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ, ਸੀਵਰੇਜ ਦਾ ਪਾਣੀ ਬਲੋਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪ੍ਰੋਪਰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਣਨ ਵਾਲੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਸੀ ਉੱਥੇ ਚਿੱਕੜ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ, ਲੰਘਣਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਛੱਪੜਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਅਧੂਰਾ ਪਿਆ, ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਨਿਕਾਸੀ ਬੰਦ ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ, ਉਹ ਪਾਣੀ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਵੇ? ਪਿੰਡਾਂ ਦਾ ਇੰਨਾ ਕੁ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਆ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਮੰਦਾ ਹਾਲ ਆ, ਔਰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੀ, ਉਹ ਪਿੰਡਾਂ ਵੱਲ ਦੇਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਜਦਕਿ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਕੰਮ ਇਹ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਆਉਣੀਆਂ ਉਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਕੰਮ ਸਾਰੇ ਕੰਪਲੀਟ ਹੁੰਦੇ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਲਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਉਂਦਿਆਂ ਉਹ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਰੋਕ ਦਿੱਤੇ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿਧਾਇਕ ਅਤੇ ਮੰਤਰੀ ਆਪਣੀਆਂ ਮਨਮਰਜ਼ੀਆਂ ਲਈ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਰਹੇ ਹਨ, ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਗਲਤੀਆਂ ਕਰਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਮੁੜ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਕਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਤਾਜ਼ਾ ਮਾਮਲਾ ਫਰੀਦਕੋਟ ਦਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਸਿਹਤ ਮੰਤਰੀ ਚੇਤਨ ਸਿੰਘ ਜੋੜੇ ਮਾਜਰਾ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਗਏ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਖਰਾਬ ਬੈੱਡ ਦੇਖ ਕੇ ਭੜਕ ਗਏ। ਫਿਰ ਕੀ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਈਸ ਚਾਂਸਲਰ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜ ਬਹਾਦਰ ਨੂੰ ਉਸੇ ਗੰਦੇ ਬੈੱਡ 'ਤੇ ਲਿਟਾ ਕੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵਾਇਰਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਅਤੇ ਚਾਰੇ ਪਾਸੇ ਚਰਚਾ ਹੋ ਗਈ। ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਇਤਰਾਜ਼ ਜਤਾਇਆ ਅਤੇ ਦੁਖੀ ਹੋ ਕੇ ਰਾਜ ਬਹਾਦਰ ਨੇ ਆਪਣਾ ਅਸਤੀਫਾ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਰਾਜ ਬਹਾਦਰ ਵਿਸ਼ਵ ਦੇ ਜਾਣੇ ਮਾਣੇ ਸਪਾਈਨ ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਹਨ ਅਤੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ
इन्हां दी चर्चा है ते अपने चंगे सुभाओ लई भी जाने जांदे हन, पर ये मंत्री अपनी हैंकड़ विच आ के भुल गए हन कि ओह जिन्हां दा अपमान कर रहे हन ओह उन्हां तों किते वध काबिल हन। मेनू चाहिदा भी आपां काम करिए, मेनू दे के 10 मिनट वास्ते तां इह बेकार। इतों सुनेहा जाना चाहता भी आह साड़ी सब तो शानदार यूनिवर्सिटी है, इतने से आ देख लो की है। ले दसो चेतन सिंह जौड़ावाजरा वालों जिस तरह डॉक्टर राज बहादुर जो बाबा फरीद यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ने और दुनिया के मन्ने परमन्ने रीढ़ की हड्डी के माहर मने जाते हैं, वो हैल्थ एजुकेशन ते हैल्थ सेवावां दे एक नोन फिगर ने अंतरराष्ट्रीय देश की और पंजाब दे विच मैं समझदा कि सैकड़े लोगों का मतलब एक मुफ्त इलाज रीढ़ की हड्डी का करने लाइना लगिया रहिंदियां ने, टोकन ते लोग मतलब सवा मंगते ने, ऐसे एक माहर डॉक्टर नूं अपमानित करना मतलब शरेआम मतलब एक बहुत बड़ी जाति आ, और मैं समझदा एक गैर जिम्मेवाराना कारवाई आ, और एक किसे तरह भी एक आम सधारण बंदा भी इहनूं बर्दाश्त नहीं करदा, ते एडे वड्डे माहर डॉक्टर किवें बर्दाश्त कर सकदे ने, और इस अपमान जनक जिहड़ा कारवाई आ इहदे बदले दे विच जिस तरह मैडिकल अफसरां ने अस्तीफे देने शुरू कीते ने इह नैचुरल सी। मैं समझदा कि पंजाब दे मुख्यमंत्री नूं इह हैल्थ मिनिस्टर तों माफ़ी मंगाउणी चाहीदी आ, बल्कि मुख्यमंत्री साहब नूं खुद नंगे पैर जा के ਡਾਕਟਰ ਰਾਜ ਬਹਾਦਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਵਾਈਸ ਚਾਂਸਲਰ ਫਰੀਦਕੋਟ ਮੈਡੀਕਲ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਆਪਣਾ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਤਰੀ ਦੁਆਰਾ ਅਪਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਔਰ ਹੋਰ ਵੀ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਰੈਜ਼ਿਗਨੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨਿਕ ਅਧਿਕਾਰੀ ਔਰ ਹੈਲਥ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਔਰ ਈਵਨ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਪਮਾਨਿਤ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਦਾ ਵਿਵਹਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਿਨਿਸਟਰਾਂ ਦਾ ਵਿਵਹਾਰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਦਾ ਉਹ ਹੰਕਾਰੀ ਆ, ਔਰ ਉਸ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਨੱਥ ਪੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਰੋਕਿਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਔਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਾਈਸ ਚਾਂਸਲਰ ਵਿਦਵਾਨ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਗੰਦੇ ਬਿਸਤਰ 'ਤੇ ਲੇਟਣ ਲਈ ਕਿਹਾ ਗਿਆ, ਸਰਕਾਰ ਖੁਦ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ, ਫੰਡਸ ਨਹੀਂ ਭੇਜਦੀ, ਔਰ ਤਦੀ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਉਹ ਚੇਂਜਸ ਹੋਣਗੇ ਸਾਰੇ, ਅਤੇ ਉਸ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਏ ਬਿਨਾ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਅਪਮਾਨਿਤ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮੰਦਭਾਗੀ ਅਤੇ ਬੁਰੀ ਘਟਨਾ ਹੋਈ ਆ। ਸਾਰੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਦਲਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਵੈਂਟ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਆ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਅਤੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਹੋਣੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਰੋਕਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਵੀਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਕਰਨਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੁਰੀ ਗੱਲ ਆ, ਔਰ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਬਣਵਾਈ ਗਈ, ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਵਾਇਰਲ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਅਤੇ ਇਹ ਇੱਕ ਸਿੱਧਾ ਅਪਮਾਨ ਆ, ਔਰ ਇਹਦਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਵੀ ਦਰਜ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਮੇਰੀ ਇਹ ਮੰਗ ਆ, ਔਰ ਸਾਰੀਆਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਜਾਗਰੂਕ ਹੋ ਕੇ ਇਸ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਟੈਂਡ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਲਥ ਮਿਨਿਸਟਰ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲੋਂ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਵਾਈਸ ਚਾਂਸਲਰ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜ ਬਹਾਦਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਖਤ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਡੈਮ ਕਰਾਂ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਮੈਡੀਕਲ ਫਟਰਨਿਟੀ ਦੀ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਇੱਕ ਰਿਨਾਊਂਡ ਪੰਜਾਬੀ, ਇੱਕ ਰਿਨਾਊਂਡ ਡਾਕਟਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਡੀਕਲ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਨਾਂ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ 13-14 ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਐਡ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਜਿਸ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈਲਥ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਡੀਲ ਕੀਤਾ ਇਹ ਸ਼ਰਮਨਾਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ
कि इंसीडेंट रुकन तो तुहानू सख्ती नाल पेश आना पड़ेगा। मैं इतने डिमांड करांगा एज लीडर ऑफ द ओपोजिशन इमीजिएटली जोड़ा माजरा साहब को सदो, उन्होंने कहो कि डॉक्टर राज महेंद्र होना राज बहादुर जी को सारे मैडिकल फटर्निटी के कोलों शरेआम जोड़ा है माफ़ी मंगन, जे माफ़ी नहीं मंगते तो इन्हों का अस्तीफा लो तो इन्हों मार्चिंग ऑर्डरस दो। मैं इन्या ही कहना चाहना, नाल ही अरविंद केजरीवाल जी को मैं कहना चाहना, तुसीं एक पंजाब दे विच बदलाव की गल की, कृपा करके आपके वर्करस नूं आपके एम एल एज नूं आपके मिनिस्टर्स नूं कोई ओरेंटेशन कैंप लगवाओ, इन्हां नूं दसो पब्लिक डीलिंग किस तरह करी दी है, ये जंगल राज नहीं है। इत्थे लोगों नूं अफसरां नूं डील करता तौर तरीका इन्हां नूं पता होना चाहिए। सो ये इंसीडेंट ने समुचे पंजाबी जगत दे विच बहुत वड्डी नमोशी का एक लहर चल रही है। तो मैं एक बार फिर आस करांगा कि भगवंत सिंह मान ये टाइम खराब किए बिना जल्दी तो जल्दी जिहड़े हैल्थ मिनिस्टर ने उन्होंने कोई एक्शन लै। कमाल साढ़े अगे तक जी लोग आदि वाहवा दी मारे इधर उधर दी गल कर लें, लेकिन आ जज्बा है जो शनिवार को लोगों देखो हजारा लोग अज देखे असं जो थले कमेंट कर रहे कि किसी ने कहा कि साढ़े वास्ते तो रब है राजकुमार जिन्ह ने साड़ी जान बचाई है, जिन्ह ने सानू तुरन फिरन लाता, ये लोगों का प्यार है। ये बेशक यह होया लेकिन उदू ज़्यादा तकड़े तरीके लोगों ने सपोर्ट किया। दोस्तों ये सन साड़ियां अज दियां खास खबरां, नवियां ते ताज़ा खबरां दे नाल तुहाडे सामने फिर तो रूबरू होवांगे। तद तक लई मैनूं यानी कि तेजिंदर कौर नूं दिओ इजाजत, रब रखा।